नमस्कार, आपके साथ मैं हूं सुमेरा खान। सत्ता के सभी न्यूज मित्रों का स्वागत है। पहले सत्ते पे सत्ता, यानी 7 खबरें और अहम जानकारियां। पहले आपको ट्रंप शहबाज मुनीर की डील के बारे में बताएंगे, जो चोरी चोरी चुपके चुपके हुई है। पाकिस्तान से चुपचाप दुर्लभ खनिजों की पहली खेप अमेरिका पहुंच गई और इसे लेकर पड़ोसी मुल्क में जबरदस्त क्लेश है। लेकिन रेयर अर्थ मिनरल्स के बदले ट्रंप मुनीर को जो देने वाले हैं वो चिंता का विषय है। इसके बाद सत्ता में आपको मौत के सिरप की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट दिखाएंगे। कैसे 80% मुनाफे के नाम पर डॉक्टर ने अपने ईमान का सौदा किया। कंपनी और डीलर में क्या डील हुई और वो 2 नए कफ सिरप जिन्हें बैन कर दिया गया। पूरी कुंजी थोड़ी देर में खोलेंगे। एक बड़ी खबर बंगाल पर है, जिसकी रक्त रंजित आग अब दिल्ली तक पहुंच गई है। बंगाल भवन के बाहर बीजेपी ने जबरदस्त प्रदर्शन किया और ममता का कनेक्शन तुष्टीकरण और हिंसा से बताया है। इस बीच लोकसभा सचिवालय ने भी हिंसा की रिपोर्ट मांग ली है। फिर शुद्ध राजनीतिक कुंजी बिहार चुनाव पर, जहां तारीखों के ऐलान के बाद सीटों वाला क्लेश शुरू हो गया है। चर्चा में चिराग पासवान है, जिन्होंने आज दिल्ली में धर्मेंद्र प्रधान से मुलाकात की। लेकिन क्या 40 सीटों वाली डिमांड पर बात बनी, ये देखिएगा। वैसे सीटों वाला कलेश महागठबंधन में भी कम नहीं है और इसके प्रायोजक हैं वीआईपी के मुकेश सहनी, जो 14 से 18 सीटों पर अड़े हैं। हालांकि शुरुआत इन्होंने ज्यादा सीटों से की थी। इस बीच क्या फॉर्मूला बनता हुआ दिख रहा है, इस पर भी नंबर गेम तैयार है। रायबरेली में हरिओम पासवान नाम के शख्स की हत्या पर राहुल गांधी ने यूपी की सरकार पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा है, दलित युवक हरिओम की निर्मम हत्या केवल एक इंसान की नहीं, बल्कि इंसानियत, संविधान और न्याय की हत्या है। और सत्ता में आज एक कुंजी गोल्ड पर भी है, जिसकी रिकॉर्ड रफ्तार ने लोगों को हैरान कर दिया है। आज सोने की कीमतों ने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। इसीलिए ये समझेंगे, क्या अब भी सोने में निवेश का वक्त बचा हुआ है। सत्ता में लेकिन सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका और पाकिस्तान की सीक्रेट दोस्ती की, जिसके नए सबूत ने हर किसी को चौंका दिया है, हर किसी को अलर्ट कर दिया है। ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और वहां के सेना प्रमुख आसिम मुनीर के साथ मिलकर क्या करने वाले हैं। आखिर इनके बीच चल क्या रहा है, आप समझिए। अमेरिका और पाकिस्तान के बीच सीक्रेट मिसाइल डील हुई है। पाकिस्तान पर मेहरबान ट्रंप ने अब मिसाइल वाली नई मेहरबानी की है। सवाल क्या है, आप जानिए। सवाल क्या, उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उनके दिमाग में नोबेल शांति पुरस्कार है। वो नोबेल शांति पुरस्कार के सपने देख रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान वो देश है जो ट्रंप को नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नॉमिनेट कर चुका है। जबकि ट्रंप की उपलब्धियां कहीं से भी, किसी भी एंगल से इस पुरस्कार के लिए उपयुक्त नहीं है। इसकी पूरी कहानी हम आपको आगे बताएंगे। आप ये सोचकर देखिए कि जो अमेरिका युद्ध की आग लगा रहा है, आतंकवाद की आग में घी डाल रहा है, तो सवाल ये है कि क्या ट्रंप अशांति पुरस्कार के हकदार हैं। आपको बता दें कि इस साल के नोबेल पुरस्कारों की घोषणा होनी शुरू हो गई है, जो अलग अलग क्षेत्रों में दिया जाता है। अब तक शांति पुरस्कार घोषित नहीं हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर लेकिन ये दावा किया है कि उन्होंने 4 जगह पर युद्ध को रोकने की कोशिश की। लेकिन सच दुनिया के सामने है। इस सच के आधार पर यह कहा जा रहा है कि ट्रंप को नोबेल अशांति पुरस्कार दिया जाना चाहिए। ट्रंप नोबेल अशांति पुरस्कार के हकदार तो हैं। वैसे नोबेल शांति पुरस्कार आमतौर पर उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने पिछले वर्ष राष्ट्रों के बीच भाईचारे के लिए अहम काम किया हो, शांति के लिए सर्वोत्तम कार्य किया हो। नोबेल शांति पुरस्कार के लिए इस वर्ष कुल 338 नामांकन हुए, जिनमें 244 व्यक्ति और 94 संगठन शामिल हैं। कुछ दिनों से इसका फैसला हो जाएगा। ट्रंप की असीम इच्छा यह है कि उन्हें ये पुरस्कार मिले, लेकिन उनकी उपलब्धियां, उनके काम को आप जानिए और फिर सोचिए, क्या उन्हें ये पुरस्कार मिलना चाहिए और कैसे वो नोबेल अशांति पुरस्कार के ज्यादा बड़े हकदार हैं। इसे हम पाकिस्तान के साथ अमेरिका की नई डील से आइए डिकोड करते हैं। पाकिस्तान ने पहली बार अमेरिका को रेयर अर्थ मिनरल्स की खेप भेजी है। ये खेप उस समझौते के तहत भेजी गई है जिसके अनुसार पिछले महीने एक अमेरिकी कंपनी से एक डील हुई थी। रिपोर्ट के अनुसार भेजी गई खेप में एंटीमनी, कॉपर, कॉन्स्ट्रेट, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। इसके बदले में पाकिस्तान को क्या डील वाला रिटर्न गिफ्ट मिला है, ये भी आप जान लीजिए। पाकिस्तान के साथ नई घातक मिसाइल वाली डील हुई है।
आपको बता दें कि अमेरिकी रक्षा विभाग ने चुपचाप पाकिस्तान को हवा से हवा में मार करने वाली एडवांस्ड मीडियम रेंज एयर टू एयर मिसाइल को खरीदने वाले देशों में शामिल कर लिया है। समझिए कैसे। मिसाइल बनाने वाली अमेरिकी कंपनी से पाकिस्तान की डील हुई है। इसके लिए अमेरिका ने मौजूदा मिसाइल आपूर्ति अनुबंध में संशोधन किया है। अमेरिका के रक्षा विभाग की वेबसाइट पर संभावित ग्राहकों की लिस्ट डाली गई है। मिसाइल के संभावित ग्राहकों की लिस्ट में पाकिस्तान का भी नाम जोड़ा गया है। इतना ही नहीं, अमेरिकी मिसाइल खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट नंबर भी दिया गया है। मिसाइल ग्राहकों की लिस्ट में पाकिस्तान की एंट्री 41.68 मिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट एडजस्टमेंट के जरिए हुई है। मतलब यह कि पाकिस्तान के बेफिक्र होकर एयर टू एयर मिसाइल बनाने वाली अमेरिकी कंपनी से हथियार खरीद सकता है। इन मिसाइलों को अमेरिका अपने सहयोगी देशों जैसे ब्रिटेन, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और जापान को निर्यात करता है। अब पाकिस्तान को भी निर्यात करेगा। हालांकि अब तक ये साफ नहीं है कि पाकिस्तानी वायुसेना को इन मिसाइलों की कितनी यूनिट्स मिलेंगी। आप ये भी जानिए पाकिस्तान इसका इस्तेमाल कैसे करेगा। पाकिस्तान की योजना कुछ ऐसी है कि वो अमेरिका से इस मिसाइल को खरीदेगा, उसके बाद अमेरिका से मिले F-16 फाइटर जेट के साथ इसे इंटीग्रेट करेगा। मतलब ये कि F-16 फाइटर जेट को पाकिस्तान नई मिसाइल से ज्यादा घातक बनाएगा। कैसे? यकीन मानिए पाकिस्तान को इसकी जरूरत है भी, क्योंकि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान का F-16 भी उसके काम नहीं आया था। इस डील की चर्चा अब हर तरफ हो रही है। सत्ता के सभी न्यूज मित्रों को आज ये भी समझना चाहिए कि क्यों बार बार ये कहा जा रहा है कि ट्रंप नोबेल अशांति पुरस्कार के हकदार हैं। आखिर अपने दूसरे कार्यकाल में ट्रंप ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से उनकी डिक्शनरी से शांति शब्द गायब हो गया है। आप पिछली कुछ घटनाओं से ट्रंप की चाहत, चरित्र और चाल को समझिए। अमेरिका ने इजराइल के हथियारों से मदद की, अंजाम क्या हुआ? इजराइल ने ईरान पर अटैक किया, ईरान में भारी बर्बादी हुई। ईरान में बम, मिसाइल, रॉकेट और ड्रोन अटैक वाली अशांति थी। इसी तरह इजराइल को हथियार दिए, जिसके बाद गाजा में तबाही हुई। इस तबाही के प्रायोजक ट्रंप ही हैं। गाजा की नई तस्वीरें ये बता रही हैं कि इजराइल ने बीते 2 वर्षों में गाजा में जो तबाही मचाई है उसमें अभी तक 67,000 लोगों की मौत हो चुकी है। पूरा गाजा पट्टी मलबे के ढेर में तब्दील हो चुका है। इसी तरह ट्रंप यूक्रेन के मददगार बने। रूस यूक्रेन जंग की आड़ में हथियार बेचे। पिछले 3.5 वर्षों से ये युद्ध आज भी चल रहा है। आज भी यूक्रेन की सुबह बम, बारूद, रॉकेट और मिसाइल से होती है। इतना ही नहीं, भारत पाक संघर्ष में भी ट्रंप ने झूठे दावे किए। कभी तक सीज फायर का क्रेडिट लेने की जिद पर वो अड़े हुए हैं, जबकि सच्चाई उनकी सोच के बिल्कुल विपरीत है। और तो और ट्रंप को आतंकिस्तान अच्छा लगने लगा है। पाकिस्तान के साथ डील और दोस्ती की कहानी आपको हम लगातार बता रहे हैं। कैसे हाफिज सईद, मसूद अजहर आतंकी हमले को भूल ट्रंप पाकिस्तान पर मेहरबान है। पूरी दुनिया ये देख रही है। लेकिन अब बात करते हैं पाकिस्तान की ओर से अमेरिका को दिए गए रेयर अर्थ मिनरल्स वाले गिफ्ट की, जिसे आप एक डील भी कह सकते हैं। पाकिस्तान ने अपने रेयर अर्थ मिनरल्स की एक खेप अमेरिका भेज दी है। इस खेप में एंटीमनी, कॉपर कॉन्सेंट्रेट, नियोडिनियम और पैराजिडिनियम जैसे दुर्लभ तत्व शामिल हैं। दरअसल अमेरिका की कंपनी यूएस स्ट्रेटेजिक मिनरल्स के साथ $50 करोड़ का समझौता हुआ था, जिसके तहत पहली खेप भेजी गई है। यानी अमेरिका को पाकिस्तान की जमीन में दबा खजाना मिल रहा है। विशेष बात यह है कि इस डील पर पाकिस्तान की तरफ से किसी मंत्रालय ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं, बल्कि पाकिस्तान की आर्मी इंजीनियरिंग ब्रांच यानी FWO ने यह डील की है। इसका मतलब ये कि सौदा वहां की सेना के कंट्रोल में है। पाकिस्तान की सरकार भले ही इसे एक कारोबारी डील कहे, लेकिन इसने वहां की सियासत में भूचाल ला दिया है। इमरान खान की पार्टी PTI ने इसे पाकिस्तान को बर्बाद करने वाली सीक्रेट डील बताया है और आसिम मुनीर से पूछा है कि कौन से खनिज अमेरिका भेजे गए, किस कीमत पर और किन शर्तों पर भेजे गए। PTI के प्रवक्ता शेख वक्कास अकरम डील के बहाने आसिम मुनीर की तुलना मुगल बादशाह जहांगीर से कर रहे हैं। लेकिन ये कहानी यहीं खत्म नहीं होती। रेयर अर्थ मिनरल्स की सीक्रेट डील के अलावा पाकिस्तान ने अमेरिका को एक और ऑफर दिया है। उसने ट्रंप के लिए अरब सागर का दरवाजा खोल दिया। ये दरवाजा है बलूचिस्तान पासनी बंदरगाह। खबर है कि पाकिस्तान ने अमेरिका को बलूचिस्तान के पासनी बंदरगाह के डेवलपमेंट और ऑपरेशन का ऑफर दिया है। ये पोर्ट चीन के ग्वादर से सिर्फ 112 किलोमीटर दूर है और ईरान के चाबहार पोर्ट के बेहद करीब है।
ये इलाका एक तरह का सामरिक त्रिकोण बनाता है जहां से ग्वादर, चाबहार और अरब सागर पर नजर रखी जा सकती है। पश्चिम बंगाल की बात करते हैं, जहां हिंसा के रक्त चरित्र पर एक खबर हमने कल आपको सत्ता में ही दिखाई थी, लेकिन अब उस हिंसा पर शुरू हुए क्लेश का एक्सटेंशन दिल्ली तक हो गया है, जहां जबरदस्त गुस्सा है, नारेबाजी है और ममता सरकार के खिलाफ आक्रोश है। हालांकि बंगाल की दूसरी खबर भी कम दिलचस्प नहीं है, क्योंकि इसमें बाबा बागेश्वर का एक बयान है जो उन्होंने ममता बनर्जी को लेकर दिया है। सबसे पहले हम उसी की बात करेंगे। बाबा बागेश्वर भी इस वक्त गुस्से में है। उनका ये गुस्सा है ममता बनर्जी की सरकार और उनके सिस्टम पर। वजह है पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का एक कार्यक्रम जो पश्चिम बंगाल में होना था, लेकिन अब बाबा बागेश्वर को ममता बनर्जी की पुलिस और प्रशासन ने नो एंट्री का बोर्ड दिखा दिया है, जिससे वो भड़के हुए हैं। इस पर उन्होंने अपने तेवर दिखाते हुए ममता बनर्जी को थैंक यू बोला है और एक मैसेज भी दिया है। इसके अलावा दीदी पर गुस्सा दिखाते हुए उन्होंने दादा का जिक्र भी किया है और ममता राज में बंगाल ना जाने की कसम भी खा ली है। ये पूरी कहानी पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने खुद बयान की है जब वो छत्तीसगढ़ के रायपुर में एक कार्यक्रम के दौरान कथा वाचन कर रहे थे। वहां पर उन्होंने ये बताया कि कैसे ममता सरकार ने उनके कथा के कार्यक्रम को रद्द कर दिया, जो पहले कोलकाता में होना था। असल में कोलकाता में 10, 11 और 12 अक्टूबर को बाबा बागेश्वर की हनुमंत कथा होनी थी, लेकिन ज्यादा बारिश होने की वजह से कथा की परमिशन रद्द कर दी गई। दावा है कि कोलकाता में कथा रद्द करने के बाद किसी और जगह पर कथा के लिए अनुमति भी नहीं दी गई। इससे नाराज होकर धीरेन्द्र शास्त्री ने अब बंगाल में कथा का कार्यक्रम ही रद्द कर दिया है और कहा यह है कि बंगाल में जब तक दीदी हैं तब तक वहां नहीं जाएंगे। अब बंगाल तभी जाएंगे जब दादा आ जाएंगे। इस दौरान उन्होंने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को एक संदेश भी दिया है। वैसे आज बंगाल का नाम दिल्ली के पॉलिटिकल कॉरिडोर में भी बहुत ट्रेंड कर रहा है। इसकी वजह है वो रक्त रंजित हिंसा, जिसके तहत कल बीजेपी के सांसद और विधायक को करीब 500 लोगों की भीड़ ने घेर कर मारा था, लहूलुहान कर दिया था और दावा यह है कि सब पुलिस की मौजूदगी में किया गया था। आज इसी के विरोध में दिल्ली में जबरदस्त विरोध प्रदर्शन हुआ। दिल्ली के हेली रोड पर बने बंगाल भवन के बाहर बीजेपी नेता और सैकड़ों कार्यकर्ता पहुंच गए। बैरिकेडिंग पर चढ़कर बैनर और तख्तियां लहराईं, जिन पर लिखा था टीएमसी का नाम तुष्टीकरण और हिंसा है। इस बीच लोकसभा सचिवालय ने भी सांसद खगेन मुर्मू और विधायक शंकर घोष पर हुए हमले की रिपोर्ट गृह मंत्रालय से मांगी है। तो देखिए क्या कुछ हुआ है इसमें। दिल्ली तक कैसे सियासत का अंधाधुंध तूफान पहुंचा है। बंगाल सरकार से 3 दिन में तथ्यात्मक नोट भेजने के लिए कह दिया गया है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि दिल्ली से बंगाल तक हमले के विरोध में जबरदस्त प्रदर्शन हुए हैं। दिल्ली में भी बंगाल भवन के बाहर प्रदर्शन हुआ है। पीएम ने बीजेपी नेताओं पर हमले के लिए टीएमसी को घेरा है और सवाल पूछा है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि बंगाल के राज्यपाल ने कहा है कि दोषियों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। तो ये राजनीति अब और ज्यादा उग्र हो गई है, बात दिल्ली तक पहुंच चुकी है, रिपोर्ट मांगी जा रही है। यानी बंगाल में चुनाव तो 2026 में है, लेकिन सियासत का पारा अभी से चढ़ने लगा है और सवालों में है ममता बनर्जी की सरकार। बंगाल की जनता से गुजारिश कर रहे हैं कि अब समय आ गया है कि इस खूनी ममता सरकार से मुक्ति चाहिए। आगे क्या कार्रवाई चाहते हैं आप? नहीं, हम सीधा ममता सरकार से मांग करें कि सामने आके माफी मांगे और इस तरह की जो खुलेआम हिंसा जिसको ममता बनर्जी की शय है वो खत्म होना चाहिए। আমাদের সাংসদ এবং বিধায়কের উপর আক্রমণ হয়েছে সেটা খুবই লজ্জাজনক। মানুষ যখন বন্যা আর ধসের কষ্টে আছে সেখানে তৃণমূল সাহায্য না করে হিংসায় মেতে রয়েছে। যাই হোক, আমি আমার বিজেপি কর্মীদের বলবো মানুষের পাশে থাকো, উদ্ধার কাজে সাহায্য করো, এটাই আমাদের আসল দায়িত্ব। The attack on the elected representatives of the people, the MP and the MLA, is dastardly, shocking and benumbing something which will never have happened in a democracy. We say that, strangulating democracy. Democracy is degenerating democracy. This cannot be allowed to continue in an enlightened state like Bengal. मोदी जी, आप इसको लेके तृणमूल कांग्रेस को और इस राज्य सरकार को आप बदनाम करते हैं। आप ये कहते हैं कि ये तृणमूल कांग्रेस के लोग हैं, वर्कर हैं, जिन्होंने ये हमला किया बीजेपी सांसद और एमएलए पे।
कोई भी एविडेंस नहीं है, कोई भी सबूत नहीं है, कोई जांच आपने करवाई नहीं है। इन सब बातों को लेके बंगाल को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तृणमूल कांग्रेस ने जो माहौल बना कर रखा है इसको दर्शाता है, बहुत दुखद बात है। उसको लेकर के लोकसभा स्पीकर साहब के यहाँ से नोटिस साहब किया है। अब बस बंगाल सरकार उसको रिपोर्ट। सत्ता में आगे बढ़ते हैं और उस जहरीले कफ सिरप की बात करते हैं जो मध्य प्रदेश में लगातार बच्चों की जान ले रहा है। हम अपने न्यूज मित्रों को जहरीले कफ सिरप से सावधान करने वाली और सिस्टम से सवाल करने वाली कुंजी लगातार दिखा रहे हैं, लेकिन आज हम आपको ये बताएंगे कि कैसे मोटे मुनाफे के लालच में ये जहरीले कफ सिरप आपके घर तक पहुंचाए जाते हैं। पहले इन जहरीले कफ सिरप से जुड़ा एक जरूरी अपडेट जान लीजिए, क्योंकि कोल्ड्रिफ्ट के बाद मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप हैं जिन्हें बैन कर दिया गया है। जांच रिपोर्ट के बाद जब कोल्ड्रिफ्ट को बैन किया गया तो ये लगा कि समस्या सिर्फ इसी एक कफ सिरप तक सीमित है, लेकिन अब जांच में पता चला है कि 2 और कफ सिरप हैं जिनमें खतरनाक केमिकल हैं, जिसके बाद मध्य प्रदेश में इन्हें भी बैन कर दिया गया। बच्चों की लगातार हो रही मौत के बाद कई दवाओं के सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं, जिनकी रिपोर्ट्स अब आ रही हैं, जिससे पता चला है कि कोल्ड्रिफ्ट के अलावा कुछ और दवाओं में खतरनाक केमिकल मौजूद थे, जिसके बाद रीलाइफ और रेस्पिरेश TR कफ सिरप पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। ये दोनों कफ सिरप गुजरात में बनाए गए। इन दोनों कफ सिरप में भी खतरनाक केमिकल मिला है, यानी तय सीमा से ज्यादा डायएथिलीन ग्लाइकॉल यहां पर पाया गया है। डायएथिलीन ग्लाइकॉल ही वो केमिकल है जो बच्चों की मौत की वजह माना जा रहा है फिलहाल। इसीलिए आप उन तीनों कफ सिरप का नाम बहुत ध्यान से नोट कर लीजिए जिसमें ये केमिकल तय मानक से ज्यादा मिला है। सबसे पहला नाम है कोल्ड्रिफ्ट, जिसमें 48.6% डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिला है। रीलाइफ नाम के कफ सिरप में 0.616% और रेस्पीफ्रेश TR में 1.342% डायएथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि किसी भी कफ सिरप में सिर्फ 0.10% ही डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिलाया जा सकता है। इसकी ज्यादा मात्रा जानलेवा हो सकती है, खास तौर पर छोटे बच्चों में, जैसा अब मध्य प्रदेश में हो रहा है। अब तक मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हुई है, जिनमें से 17 बच्चे छिंदवाड़ा जिले के हैं। 20 बच्चों की जान जाने के बाद अब पूरा सिस्टम एक्शन मोड में नजर आ रहा है। छिंदवाड़ा से एक डॉक्टर को गिरफ्तार किया गया है। कोल्ड्रिफ्ट बनाने वाली कंपनी के खिलाफ FIR हुई है। बैन हुए कफ सिरप को बाजार से जब्त करने की कार्रवाई भी हो रही है। छिंदवाड़ा में एक के बाद एक बच्चों की मौत हो रही है। अब ड्रग डिपार्टमेंट भी जागा है और अब भोपाल सहित पूरे प्रदेश में कार्रवाई भी हो रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तस्वीरों में, ये दवा बाजार है और जो 2 नई दवाएं हैं उसको भी एक तरह से उस पर प्रतिबंध लगाया गया है। छापेमार कार्रवाई चल रही है। जो अभी निर्देश निकले थे और कल जो एक दवाई अमानक को इस तरह की घोषित की गई है, तो उसी के अंदर हम जांच कर रहे हैं और उस कंपनी की अगर दूसरे बैच की दवाई यहाँ पे मिली है तो एहतियात के तौर पे उसको भी हम लोगों ने अभी विक्रय करने से रोक दिया है और इसकी सैंपलिंग कर ली है। सैंपलिंग करके इसको लैब में भेजेंगे और इसका जांच के हम आने तक इनको बोल दिया है कि इस दवाई का विक्रय ना करें। गाइडलाइन तो यही है कि अगर इस कंपनी का एक माल अगर अमानक हुआ है तो एहतियात के तौर पे दूसरी दवाइयों को भी रोका जाए, दूसरी दवाइयों का भी वितरण रोका जाए ताकि कोई अप्रिय घटना ना हो। यही हमारा अभी इसके अंदर स्टैंडर्ड्स फिक्स है। संबंधित पक्ष है जिनकी लापरवाही पाई जाएगी, हमारी सरकार संवेदनशील सरकार है, ऐसी किसी लापरवाही को बर्दाश्त नहीं करेगी। कि कांग्रेस के लोग थोड़े इस घटना को राजनीतिक नज़रिए से देखना चाहते हैं। कांग्रेस के अध्यक्ष और कांग्रेस के लोगों से इतना कहना चाहूँगा कि कांग्रेस के शासनकाल में इस प्रकार की घटनाओं पे मुख्यमंत्री का आना तो छोड़ो, विधायक भी नहीं आते थे। लोगों की मौत पे करप्शन है, लोगों की जान पे करप्शन है। दवाइयों का करप्शन मीन्स क्या है? लोगों की हत्या करना है। जैसे एक तरह से गोली मार के हत्या की जाती है, वैसी ही हत्या 25 लोगों की है। सवाल यह है कि आखिर जहरीले कफ सिरप इतनी आसानी से बाजार तक कैसे पहुंचे। दवा बनाने वाली कंपनी से लेकर डीलर, डॉक्टर और ड्रग कंट्रोल विभाग तक सब सवालों के घेरे में है। आज भी छिंदवाड़ा में सप्लाई 484 कोल्ड्रिफ्ट सिरप का हिसाब प्रशासन के पास नहीं है। आखिर ये सिरप कहां गए? जांच में अब ये पता चल रहा है कि दवा बनाने वाली कंपनी ने जबलपुर के डीलर से डील की थी। सारे सिरप सिर्फ एक ही डीलर के पास पहुंचे जहां बच्चों की मौत के बाद छापा मारा गया था। सूत्रों के अनुसार गिरफ्तार किए गए डॉक्टर प्रवीण सोनी ने भी दवा कंपनी के साथ डील की थी। कहा जा रहा है कि उसी खास कंपनी के सिरप लिखने के बदले डॉक्टर ने 80 से 90% तक मुनाफा लिया। सवाल यह भी है कि सबसे पहले छिंदवाड़ा में जहरीले सिरप को बैन करने वाले कलेक्टर शीलेंद्र सिंह का तबादला क्यों कर दिया गया?
सूत्रों के हवाले से ऐसी जानकारी है कि सिर्फ बैन करने पर कलेक्टर को भोपाल से 150 फोन कॉल गए। सवाल यह है कि क्या ये फोन कॉल दबाव बनाने के लिए किए गए थे। आरोप यह भी है कि जिम्मेदारी की चेन टूटती रही और कफ सिरप से बच्चों की मौत होती रही। इसीलिए जवाबदेही तय होनी चाहिए और यहाँ सवालों के घेरे में कोई एक व्यक्ति नहीं है। सवाल कफ सिरप बनाने वाली कंपनी से आखिर तय मानकों में ज्यादा कंपाउंड कफ सिरप में क्यों किया गया और कैसे मिलाया गया। सवाल मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर से बाजार में आने से पहले सैंपल की जांच क्यों नहीं की गई। आमतौर पर स्थानीय ड्रग कंट्रोलर भी मेडिकल स्टोर से सैंपल लेकर जांच करते हैं, लेकिन छिंदवाड़ा में ऐसा क्यों नहीं किया गया। सवाल स्वास्थ्य विभाग से पूछे जाने चाहिए कि आखिर कफ सिरप से पहली मौत होने के करीब 1 महीने के बाद तक कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया। अब हम आपको मौत के सिरप की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट का एक हिस्सा दिखाते हैं, कुछ बयान सुनवाते हैं जिससे आपको दवा और डील वाले जहरीले नेक्सस का पता चलेगा। रिपोर्ट में ऐसे शख्स की बात है जो इस सरकारी सिस्टम का हिस्सा है और इस गठजोड़ का गवाह है। हालांकि सुरक्षा के कारणों की वजह से हमने उनकी पहचान को गोपनीय रखा है। छिंदवाड़ा में जिन मासूम बच्चों की जान गई, उसके बाद इस पूरे मामले की पड़ताल TV9 भारतवर्ष कर रहा है। हम आपको बड़ी बारीकी से बताएंगे कि आखिरकार इस पूरे सिस्टम के पीछे किस तरह से चीज़ें होती है, कैसे ये पूरा सिस्टम काम करता है, कितना मुनाफा रहता है इसमें, कितने % उनको मिलता है जिससे कि वो एक ही सिरप लिखे जा रहे हैं। देखिए, मैं आप सबको क्लियर बताऊँ, जो ब्रांडेड मेडिसिन रहता है तो उसमें से 25 से 30% मार्जिन रहता है, और जो ये PG और जेनरिक मेडिसिन रहते हैं इसमें से 80 से 90% की मार्जिन रहती है। मार्जिन के कारण इन्होंने भी लोकल, बिल्कुल मार्जिन के कारण ही नहीं, जो कि इसका तो मैंने नाम ही आज तक नहीं सुना कि है ये है कोल्ड है क्या चीज़। सिरप को रिपोर्ट आई है, इसको भी बैन करने की बात हो रही है, ये सब मिलती है आपके यहाँ? नहीं, ये हमारे पास नहीं मिलती, क्योंकि ये बहुत ही छोटी और बहुत लोवेस्ट ब्रांड है। ये जो वास्तव में जो क्लिनिक जो छोटे झोले छाप डॉक्टर रहते हैं, ये वही लिखते हैं इसको, वास्तव में जो जुग्गे में बैठते हैं मार्जिन के कारण, सिर्फ मार्जिन के कारण, सिर्फ लोकल माने एकदम 3rd क्लास दवाइयाँ हैं कि आप स्वयं अगर पियेंगे तो आपको स्वयं महसूस करेंगे। ये कैसे हम तय करें कि ये 3rd क्लास दवाएं? इसके 3rd के सबसे डिपेंड करता है इसका क्वालिटी कंट्रोल, कि उसी में हम लोग जो जांच होता है, रिसर्च सेंटर जाता है, R&D रिसर्च सेंटर, हमारे मेडिकल R&D रिसर्च सेंटर में, वहाँ से अप्रूवल हुआ है कि नहीं। वहाँ से अगर अप्रूवल हुआ है तो उसका लेटर आना चाहिए, और उसका अप्रूवल के हिसाब से फिर उसको मार्केट में आता है। जब तक रिसर्च सेंटर से अप्रूव नहीं होता तब तक मार्केट में नहीं आती। सर की दवाइयाँ 3 प्रकार की होती है। एक तो होती है ब्रांडेड, जिसको इथिकल बोलते हैं, एक जेनरिक और एक होती है PG। और ये सारा खेल जो है PG कंपनी का है। PG मतलब प्रोपेगेंडा। ये डॉक्टर क्या करता है कि पैसे दे के खुद वो दवाइयाँ बनवाता है, ठीक है, और अपने मार्जिन के लिए। इसमें मार्जिन 100 से लेकर 200%, 400% तक रहता है। कोई 10 रुपये की चीज़ है तो वो आप 200 रुपये में भी दे सकते हैं। तो ये पार्टिकुलर डॉक्टर के द्वारा बनवाई जाती है और उनके द्वारा ही दी जाती है। और सत्ता में अब चुनावी राज्य बिहार की राजनीतिक कुंजी खोलते हैं, जहां चुनाव की घोषणा तो हो गई, लेकिन सीट बंटवारे का पेच ऐसा फंसा है कि सुलझ ही नहीं रहा। चाहे NDA हो या महागठबंधन, दोनों तरफ कहीं ना कहीं सहयोगी दलों के बीच मामला अटका हुआ है। सीट बंटवारे वाले इस कलेश में 2 प्रमुख चेहरे हैं। इसमें एक तरफ है चिराग पासवान तो दूसरी तरफ मुकेश सहनी। महागठबंधन में मुकेश सहनी ने ज्यादा सीटों वाली शर्त रख दी है, तो वहीं NDA में चिराग पासवान ने 40 सीटों से कम पर मानने को तैयार नहीं है, ये कह दिया है। दोनों ही तरफ सीट बंटवारे वाले पेंच को सुलझाने की कोशिश की जा रही है। दोनों अलायंस से दावा किया जा रहा है कि 2 से 3 दिन में तस्वीर साफ हो जाएगी। लेकिन सहनी और चिराग फैक्टर को लेकर क्या कुछ चल रहा है, इससे लेकर सत्ता के न्यूज मित्रों के लिए हमारे रिपोर्टर्स ने एक्सक्लूसिव जानकारी जुटाई है। दोनों की क्या मांगे हैं, उन्हें मानने के लिए अंदर खाने क्या हलचल है, ये पूरी डिटेल हम आपको बताएंगे। शुरुआत NDA के चिराग फैक्टर से करते हैं। बीजेपी उन्हें मनाने में जुटी हुई है। इसी सिलसिले में आज बीजेपी की बिहार टीम दिल्ली में चिराग के घर पहुंची। बिहार के चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान के साथ विनोद तावड़े और मंगल पांडे ने उनके साथ मीटिंग की। ये मुलाकात करीब 50 मिनट तक चली। मीटिंग में क्या हुआ, इसकी इनसाइड स्टोरी हम आपको बताते हैं। सूत्रों के मुताबिक चिराग अपनी पार्टी LJP-R के लिए 40 से 45 सीटों पर अड़े हुए हैं। चिराग की एक दलील यह है कि उनके पास 5 लोकसभा की सीटें हैं। इन सभी लोकसभा क्षेत्रों से कम 2-2 विधानसभा सीटें उन्हें मिलनी चाहिए। इस हिसाब से 10 सीटें तो यही हो जाती हैं। वो 2020 के चुनाव में अपने प्रदर्शन को भी आधार बना रहे हैं। उस चुनाव में चिराग पासवान गठबंधन के साथ नहीं थे, लेकिन JDU के खिलाफ खड़े होकर नीतीश कुमार का काफी नुकसान किया था। बीजेपी की तरफ से चिराग पासवान को बताया गया कि उनकी मांग पर पार्टी में चर्चा की जाएगी, फिर उन्हें इसकी जानकारी भी दी जाएगी।
ऐसे में संभव है कि जल्द उनके साथ एक बैठक और हो। सूत्र बता रहे हैं कि कुल 243 सीटों में बीजेपी और जेडीयू 103 सीटों पर लड़ना चाहती हैं, यानी 206 का नंबर तो यही खत्म हो गया। बची 37 सीटें। एलजेपी रामविलास गुट 40 से 45 सीटें चाहता है, जबकि बीजेपी 20 देने को ही तैयार है। संभव है कि एक विधान परिषद और एक राज्यसभा की सीट पर सहमति बन जाए। जीतन राम मांझी की पार्टी हम यानी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा 15 से 18 सीटें मांग रही है, लेकिन बीजेपी 7 से 8 सीट ही देने के लिए तैयार है। उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी राष्ट्रीय लोक मोर्चा 15 सीटें चाहती है, लेकिन बीजेपी इस पर सहमत नहीं है। एनडीए का समीकरण आप समझ गए। अब जरा विपक्षी महागठबंधन का हाल भी देख लेते हैं। एनडीए की तरह यहां भी सीट शेयरिंग का कोई ठोस फॉर्मूला नहीं निकल पाया है। हालांकि ये जरूर कहा जा रहा है कि सहमति लगभग बन चुकी है। गठबंधन में ऑल इज वेल है। सूत्रों के मुताबिक महागठबंधन में आरजेडी 130 से 135 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। कांग्रेस को 55 से 58 सीटें देने का प्रस्ताव है। मुकेश सहनी की वीआईपी को 14 से 18 सीटें, जबकि लेफ्ट दलों के खाते में 30 से 35 सीटें आ सकती हैं। लेकिन वीआईपी पार्टी के मुकेश सहनी की शर्तों से सस्पेंस बना हुआ है। दिक्कत यह है कि वो सिर्फ सीट ही नहीं चाहते, बल्कि सरकार बनने की स्थिति में बड़े पद की भी इच्छा रखते हैं। मुकेश सहनी 20 सीटों से कम पर तैयार नहीं है। लेफ्ट पार्टियां भी ज्यादा सीट मांग रही हैं। सीपीएम ने 4 से बढ़ाकर 11 सीटों की मांग की है। पशुपति पारस ने भी 5 सीटों की मांग रखी है। कांग्रेस कम सीटों पर लड़ने को तैयार है, लेकिन सूत्रों के मुताबिक वो 4 से 5 सीटें बदलना चाहती है। कांग्रेस पहले से ये कह रही है कि बंटवारे में अच्छी बुरी सीटों का संतुलन भी जरूरी है। ऐसा ना हो कि किसी को सभी अच्छी सीटें मिल जाएं और किसी को सभी खराब सीटें मिलें। देखिए, बिहार की जनता तैयार है। बिहार में विकास के मॉडल पर जो पिछले 20 वर्षों से काम बिहार में हो रहा है, जनता उस पर मतदान करेगी। सीट बंटवारे को लेकर कोई बातचीत 101 लगातार वार्ता चल रही है, तुरंत हो जाएगा। नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी, चिराग पासवान, जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, ये सब लोग इकट्ठे होकर लड़ेंगे, जीतेंगे, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। सब इंटरनल सेटल है। लगता है कि कल आप लोग को हम निमंत्रण शाम तक भेज देंगे। कल पीसी हम लोग करेंगे और आपको नंबर, कौन पार्टी कितने सीट लड़ रहे, कहाँ लड़ रहे हैं, सीएम कौन होंगे, डिप्टी सीएम कौन होंगे, वो आपको कल जानकारी हम लोग दे देंगे। हर प्रदेश में अच्छे सीट होते हैं, खराब सीट होते हैं, और हमारा मानना है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी दल को सब अच्छे सीट मिल रहे हैं और किसी दल को खराब सीट मिल रहे हैं। सीटों के बंटवारा में अच्छे और बुरे सीट का संतुलन होना चाहिए। इसमें कांग्रेस को इस बार ज्यादा सीटें मिलने वाली है बिहार में? मुझे नहीं मालूम, इसका निश्चित उत्तर जो बात करने वाले लोग हैं वो लोग दे सकते हैं। आइए मैदान में लड़िए एनडीए से, घबराइए मत तेजस्वी यादव, राहुल गांधी। पूरी तरह पराजित करेंगे इस चुनाव में महागठबंधन को। महागठबंधन की महाहार होने वाली है। नौजवानों, ये लड़ाई जो आज मजलिस ओवैसी लड़ रहा है, ये तुम्हारी लड़ाई लड़ रहे हैं। मैं हैदराबाद से आकर हैदराबादी को नहीं खड़ा कर रहा हूँ। लड़ाई आपकी है। जब तक आपको इंसाफ नहीं मिलेगा, हम ना तरक्की कर सकते, न हम अपने गांव में डेवलपमेंट का, विकास का काम करवा सकते, न हम अपने मजहबी इबादत